जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए इंडियन बजीज एंड लव चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और मेरी हर लेटेस्ट वीडियो आप देखते रहें। हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार सभी दोस्तों को। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे से होंगे, अपने बर्ड्स का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। मैं हूँ सलमान और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल इंडियन बजीज एंड लव बर्ड्स। दोस्तों, आज आपके लिए मैं व्लॉग बना रहा हूँ पहली बार। आप लोगों ने चैनल पे तो देख ही लिया होगा, व्हाट्सएप पे जो ग्रुप में है, तो मैंने सोचा आप एक व्लॉग बना लूँ आपके लिए। और कोई इन्फॉर्मेटिव के लिए टॉपिक नहीं है दोस्तों, और एक बस आपको एक वीडियो दिखानी थी। एक हमारे सब्सक्राइबर हैं दीपक भाई, जो कि मुंबई से हैं। उन्होंने मुझे एक वीडियो भेजी है बहुत अच्छी, उन्होंने अपने बजीज़ की ब्रीडिंग की वीडियो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोग ये वीडियो ज़रूर देखेंगे और प्लीज़ ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को। हमारे दीपक भाई ने हमारे लिए वीडियो भेजी है और उनके रिकमेंडेशन पे मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं ताकि आप लोग ये वीडियो देखिए। उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से वीडियो बनाई है, स्टेप बाय स्टेप, फर्स्ट डे से 32 डेज़ तक, और उसको मैं अपने चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ। ठीक है, तो आप लोग ज़रूर देखिए दोस्तों, और मिलते हैं इस छोटे से इंट्रो के बाद। देखते रहिए और बने रहिए वीडियो के साथ, देखते रहिए इंडियन बजीज एंड लव बर्ड्स।
व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को। और जो भी मेरे न्यू व्यूअर्स हैं और वीडियो को इसको पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें चैनल को, और बेल आइकन है बराबर में, बेल आइकन को भी दबा दें बराबर में, ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और मेरी हर वीडियो आप देखते रहें। और इसी के साथ दोस्तों इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अच्छे से टॉपिक के साथ, अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।